बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है सब फ्रेंड खैर खैरियत से होंगे। आज हम आपको बताते हैं कि नॉर्मल जो मोबाइल या टैबलेट में बैटरी का इशू होता है तो आप उसको किस तरह घर में चेक कर सकते हैं, क्योंकि डायरेक्ट आप टेक्नीशियन के पास नहीं लेकर जाएँ, उसके बारे में भी आपको बताते हैं। ये देखिए हमारे पास दो टैबलेट हैं, एक ये है, ये वाइट रंग में, ये इसको भी हम चार्ज लगाते हैं। देखें ये देखें इसे चार्जिंग स्टार्ट कर दी। और इसी के साथ ये दूसरा ब्लैक वाला पड़ा हुआ है, इसको भी हम अभी ये केबल लगा के चेक करते हैं। सेम वही केबल उतार के, बैटरी दोनों के अंदर है, ये वाला ऑन नहीं होगा। इसकी बैटरी को चेक करते हैं, इसकी बैटरी ओके है या बैटरी इतनी इसकी डेड हुई हुई, ये बताते हैं आपको। इसको ओपन करके ये देख सकते हैं, इसको अभी तक हाफ मिनट से ऊपर हो चुका है और इसकी बैटरी जो है ना चार्जिंग नहीं पकड़ रही। अगर क्योंकि इसकी वाइट वाले की तरह टाइम है, उसने चार्जिंग स्टार्ट कर दी थी, लेकिन ब्लैक वाला जो है ना इसकी चार्जिंग स्टार्ट नहीं की उसने अभी तक। तो अगर इसकी बैटरी में कुछ प्रॉब्लम है पहले वो हम आपको ओपन करके बताएंगे। अगर फिर भी नहीं होगी तो फिर उसको आपको और बताएंगे क्या करना है आपने। अब हम ये जो ब्लैक है ना टैबलेट, ये अभी तक चार्ज नहीं हो रहा। अब हम इसको ओपन करके चेक करते हैं कि इसका क्या प्रॉब्लम है। इसके अंदर क्लिप से लगे होते हैं, थोड़ा सा केयर करके आराम से ओपन हो जाता है। किसी को छोटे से स्क्रू भी होते हैं, उसको स्क्रू ड्राइवर से आप ओपन कर सकते हैं। तो ये इसकी दो केबल्स हैं अंदर, ये देख सकते हैं। एक रेड वाली है, ये पॉजिटिव है, और ब्लैक वाली नेगेटिव है। इन दोनों को ओपन करना, उतारना है इधर से। ये काविये से देख सकते हैं आप। और आपके घर में अगर कोई भी पुराना चार्जर पड़ा हुआ है, उसकी ये देख सकते हैं, ये चार्जर हो गया इस तरह का। आप इसकी ये तारें ओपन कर लें। उसमें से ये रेड वाली जो है पॉजिटिव है और जो वाइट वाली है नेगेटिव है। इन दोनों को टच करना है इसके साथ। अगर आपके पास इस तरह का कोई चार्जर वगैरह नहीं है तो कोई बात नहीं। ये देखिए यूएसबी जो केबल होती है लैपटॉप के साथ भी चार्ज होती है, या अभी एक्सटेंशन बोर्ड आते हैं उनमें भी ये लगती है। अब ये यूएसबी केबल की भी ओपन करके इसकी भी दो तारें अंदर से निकलती हैं, एक ब्लैक और एक रेड। जो रेड है रेड के साथ लगानी है, ब्लैक को ब्लैक के साथ लगा के आप चेक कर सकते हैं। क्योंकि हम दोनों को इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं है, हमारे पास तो सर्विस सेंटर है, हमारे पास ये अडाप्टर है, ये देख सकते हैं, ये अडाप्टर है। हम इस अडाप्टर की ये जो केबल है ये हम लगा के चेक करेंगे। वो घर के लिए आपको बताएं कि वो दोनों चार्जर और या यूएसबी केबल आप घर में लगा सकते हैं। हम तो अडाप्टर से लगाएंगे। ये भी आप देख सकते हैं कि हमें दो जो केबलें हैं जोड़ रहे दोनों को। ये बहुत इजी काम है, ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं है, आप इजीली नॉर्मली इसको कर सकते हैं। ये इस तरह दोनों केबलों को कनेक्ट करके कम से कम 5 मिनट के लिए रखना है, फिर चेक करना है। क्योंकि ये केबल उतारने की रीज़न इधर से क्या थी कि पहले जब हमने इसको चार्जिंग लगाया था तो वो चार्जिंग नहीं पकड़ रहा था, बैटरी इसकी हमारे हिसाब से कंप्लीट डेड थी, जिसको हम अभी चेक कर रहे हैं कि ये अभी डायरेक्ट हम अपने अडाप्टर से लगा के चार्ज कर रहे हैं। अगर ये चार्ज हो जाती है तो ठीक है, अगर नहीं होगी तो फिर इसकी बैटरी को रिप्लेस करना पड़ेगा। क्योंकि ये काम इतना डिफ़िकल्ट नहीं है। आप जब डायरेक्ट ही कोई भी आपका मोबाइल या टैबलेट चार्जिंग नहीं पकड़ता, ऑन नहीं हो रहा, तो आप उसको मैकेनिक और टेक्नीशियन के पास लेके जाते हैं तो वो आपसे वैसे ही पैसे मांग लेता है। जो आपकी फैमिली की पिक्चर्स भी होती हैं उसके अंदर, कभी कभी कोई आदमी सही नहीं होता, कुछ अच्छे टेक्नीशियन होते हैं, वो तो आपसे जो बैटरी चेंज होगी वही आपसे बोलेंगे। तो कुछ बोलते हैं जी बैटरी का भी प्रॉब्लम है, और साथ में बोल देते हैं मदरबोर्ड में भी प्रॉब्लम है, आपसे ज़्यादा पैसे मांग लेते हैं। इसलिए आपको ये थोड़ा सा ध्यान करना चाहिए, इतना लंबा काम नहीं होता, ईज़िली आप उसको चेक कर सकते हैं। अब हमारे 5 मिनट हो चुके हैं इसको। अब हम इसको चेक करते हैं। इसकी ये केबलें उतार के जो तारें लगाई हैं ये रिमूव करते हैं और डायरेक्ट इसको अपनी जगह पे बोर्ड में तारों को फिट करके
फिर चेक करते हैं। ये देखें बोर्ड पे तारों को लगा रहे हैं। उसके बाद इसको फिर चार्ज लगाकर चेक करेंगे कि ये ऑन हो रहा है कि नहीं हो रहा। ये देखें भी हमें इसको, ये देखें ऑन हो चुका है। इसका मतलब क्या था, ये इसका बैटरी का इशू था, बैटरी डेड हुई थी टेम्परेरी। इसको डायरेक्ट हमने चार्ज किया तो वो चार्ज हो गई। बस इसके लिए आप ये देख सकते हैं, अगर आपने कभी भी कुछ मोबाइल या टैबलेट की बैटरी का होता है किसी के पास आप लेकर जाते हैं, अगर तो जानने वाला है तो आप उसके पास छोड़ आते हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर कोई नया आदमी है तो आप उसको बोल रहे हैं भाई हमारे सामने खोल के इसको चेक करो, क्योंकि क्या पता उसने आपके पास बैटरी चेंज की है या नहीं की है, तो वो आपसे बाद में पैसे मांगेगा, भाई इतना मैंने नई बैटरी लगाई है। तो इसलिए उसके पास अपने हिसाब से ही बोलने का। इस तरह के आपको इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम बताते रहेंगे मोबाइल और टैबलेट की वीडियो उनका रिपेयर करने के बारे में। अगर आज की आपको ये हमारी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट टाइम आपको मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक आप अपना और अपने चाहने वालों का बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।